अच्छा तो दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी मिस फायर दे रही है, इंजन मिसिंग कर रहा है, तो ये देखें प्लग, अगर आपकी वायर शार्ट है तो उसको चेक करने का सबसे आसान तरीका है। ये देखें मैं इसके पेचकस यहाँ पर रख रहा हूँ तो ये बिल्कुल शार्ट दे रही है साथ। इसका मतलब है ये इसकी वायर शार्ट है, ये दूसरियों के साथ नहीं है, किसी के साथ भी नहीं है। ये देखें इस तरह से मैं करके चेक कर रहा हूँ। तो इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये देखें ये मिस फायर हो रहा है, ये देखें इंजन मिस फायर हो रहा है इस तरह से। तो और इसके सलेंसर से मिस फायर की आवाज़ भी आ रही है। ये इसकी वायर जो है ये शार्ट है, एक वायर को हम रिप्लेस करेंगे। तो अगर आपकी सारी को चेक करें, सारी में इस तरह की अगर आ रही है तो आप लाजमी रिप्लेस, सबसे आसान तरीका है ये चेक करने का। ये देखें किसी भी गाड़ी की आप वायर इस तरह से चेक कर सकते हैं। ये देखिए कितना तेज़ मिस फायर हो रहा है, ये देखें शार्ट हो रहा है, करंट इसका शार्ट हो रहा है। ये तो इस तरह से गाड़ी झटके मारेगी और मिस फायर करेगी।